फूड्स एंड फ्लेवर्स को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को प्रेस करें मेरे लेटेस्ट वीडियो रेसिपीज को सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शिल्पी और फूड्स एंड फ्लेवर्स में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे कटहल की ग्रेवी वाली सब्जी। ये सब्ज़ी खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और अगर आपने कभी चिकन करी खाई हो तो ये सब्ज़ी का टेस्ट बिल्कुल चिकन करी जैसा आता है। मेरे जो काफ़ी सारे फ्रेंड्स नॉन वेजिटेरियन हैं, मैंने उनको ये सब्ज़ी बनाकर खिलाई और उन्होंने मुझे यही बोला कि ये खाने में बिल्कुल चिकन करी जैसी लगती है। तो आइए देखते हैं इसको बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए होगा। इसको बनाने के लिए हमें चाहिए होगा कटहल। यहाँ पर मुझे छोटा कटहल ही मिला, तो अगर आपको बड़ा कटहल वो भी कच्चा मिले तो आप उसको यूज़ करें, या फिर आप फ्रोज़न कटहल का भी यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ ही हमें चाहिए होंगे 2 मीडियम साइज़ के प्याज, जिनको कि आप बिल्कुल थिन स्लाइस कर लें इस तरह से। इसमें हम यूज़ करेंगे कुछ खड़े मसाले जैसे तेज पत्ता, लौंग, दालचीनी, काली मिर्चें। सजाने के लिए हमें चाहिए होगा थोड़ा सा महीन कटा हरा धनिया। यह है 1 टेबलस्पून कसा हुआ अदरक और लहसुन। यह है 2 मीडियम साइज़ के आलू, जिनको कि मैंने काट के पानी में डाल दिया है जिससे कि ये काले ना पड़े। इसके साथ ही हमें चाहिए होंगे सूखे मसाले, धनिया पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, खड़ा ज़ीरा, गरम मसाला और नमक। और आज हम इस सब्ज़ी को सरसों के तेल में बनाएंगे, और अगर आपके पास सरसों का तेल नहीं है तो आप रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं। और इसके साथ ही हमें चाहिए होगा पानी। तो आइए देखते हैं कि इसको कैसे बनाया जाता है। इसको बनाने के लिए हम एक प्रेशर कुकर लेंगे और इसको मैंने मीडियम हाई आंच पर चढ़ा दिया है। और अब मैं इसमें तेल डालूँगी। इस सब्ज़ी में तेल थोड़ा ज़्यादा डलता है तभी ये टेस्ट में बहुत अच्छी बनती है। ये देखिए हमारा तेल हल्का सा गर्म होने लगा है। इस टाइम पर हम इसमें डाल देंगे ये तेज पत्ता और ये खड़े मसाले। और अब हम इसमें डाल देंगे ज़ीरा। इसको हल्का सा चला देंगे और इसमें डालेंगे ये कसा हुआ अदरक लहसुन और इसको भी मिला लेंगे। ये देखिए अदरक लहसुन हल्का सा भुन गया है। अब हम इसमें प्याज डाल देंगे। इसको अच्छे से मिलाएंगे और प्याज को हम हल्का सा सुनहरा होने तक भून लेंगे। और इस टाइम पर हम इसमें डाल देंगे ये नमक, जिससे कि प्याज जल्दी भुन सके। इसको भी अच्छे से मिला लेंगे और अब हम प्याज को हल्का सा गुलाबी होने तक भूनेंगे। ये देखिए हमारा प्याज अब हल्का सा भुन गया है। हमें इसे बिल्कुल लाइट पिंक ही करना है, बहुत ज़्यादा नहीं भुनना है। इस टाइम पर हम इसमें ये कटहल के पीसेस डाल देंगे और हम इसमें ये आलू डाल देंगे पानी से निकाल के। और अब हम कटहल और आलू को तब तक भूनेंगे कि जब तक कटहल ऑलमोस्ट हाफ कुक नहीं हो जाएगा। तो इस सब्ज़ी का टेस्ट तभी अच्छा आता है जब इसको आप बहुत अच्छे से तेल में भूनें, नहीं तो ये टेस्ट में अच्छी नहीं लगेगी। हम इसकी आंच थोड़ी धीमी कर देंगे, इसको मीडियम लो पे लगा देंगे और इसको हम थोड़ी थोड़ी देर में चलाकर कटहल के ऑलमोस्ट हाफ कुक होने तक भून लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं सब्ज़ी ऑलमोस्ट 10 मिनट से भून रही हूँ और मैं इसको 10 मिनट तक और भूनूंगी। और इस टाइम मैंने आंच को हल्का सा अब तेज़ कर दिया है, इसको मीडियम पे कर दिया है। ये देखिए फ्रेंड्स, मुझे सब्ज़ी भूनते हुए अब ऑलमोस्ट टोटल 20 मिनट हो चुके हैं। इस टाइम हम इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर, रेड चिली पाउडर, धनिया पाउडर और अब हम इन सभी को अच्छे से मिलाएंगे। और हम मसाले और सब्ज़ी को करीब 30 सेकंड तक भून लेंगे, जैसे मसाले थोड़े से सब्ज़ी के साथ रोस्ट हो जाएंगे। ये देखिए अब 30 सेकंड हो गए हैं और हमारी सब्ज़ी और मसाले आपस में अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। इस टाइम पर हम इसमें पानी डालेंगे और इसको भी अच्छे से मिलाएंगे। और अब हम कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और इसमें करीब 5 से 6 सीटी, या फिर जब तक कि कटहल और आलू सॉफ्ट ना हो जाए तब तक इनको कुक कर लेंगे। मैंने इस सब्ज़ी को बनाने में करीब 5 सीटी लगाई थी, उसके बाद मैंने गैस को ऑफ़ कर दिया था। और आइए अब हम सब्ज़ी चेक करेंगे। तो मैं इसकी विसल निकाल दूँगी और हम ढक्कन खोल के देखेंगे। ये देखिए सब्ज़ी बनकर बिल्कुल तैयार है और हमारे आलू एकदम सॉफ्ट हो चुके हैं।
ये देखिए, मैं इसको तोड़ के दिखाती हूँ आपको। ये देखिए एकदम सॉफ्ट हो चुका है हमारा आलू। और अब हम इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आइए अब हम इसको सर्व करेंगे। ये देखिए सब्ज़ी कितनी बढ़िया दिख रही है देखने में। और अब हम इसको थोड़े से हरे धनिया से गार्निश कर देंगे। तो आपने देखा है इस सब्ज़ी को बनाना कितना आसान है। और आप विश्वास करिए, अगर आप इसको एक बार बनाएंगे तो आप इसको बार बार बनाएंगे। आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको कैसी लगी। अगर आपको और भी ग्रेवी वाली सब्ज़ी की रेसिपीज़ चाहिए हों तो आप मेरी पनीर बटर मसाला, दम आलू और छोले ज़रूर ट्राई करिएगा। ये आपको बहुत ही पसंद आएंगे। अगली बार आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।